Hello and welcome back to VK Automotive Detailing and Car Care Services. Today, this video is going to be about a wrap, and this is the car which we are going to do a wrap. The car is right behind me. This is my own car, Tata Ariya, and it is 2011 variant. And if you can see the paint condition of the car, it is just a pristine condition. Generally, this kind of paint does not require a wrap, but since it is already more than 10 years old vehicle, we are supposed to do a change on it, and we have decided that stock is enough now. Let's do a wrap. Whenever we think of changing the car's exterior look, wrap is the best thing, because if you have got a very good paint surface on your car and you don't want to get the car repainted in some other color, again the issues of changing the color on RC book and everything. Even the wrap is illegal because the cops can catch you, but in that case you need to deal on your own, and we have decided to do beautiful wrap on this car. So stay tuned on the entire video. We'll come to know which color we are going to put, but we have started in a different manner. Generally, whenever we do a wrap, if you have seen the videos, there is a video in the I button. We have done a Mercedes in Nardo Grey, we have done Audi in Nardo Grey. So we have started always with a paint surface. We are painting the wheels first, calipers first, we are de-chroming the car. But in this car's case, we have started totally in the opposite direction. We will be doing the wrap work first, then we will decide ki what and which color will look good on its alloy wheels and calipers. So here we go, we start with the process. Anderson ticket, talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it. Anderson ticket, talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it, I'm a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it, get it, get it. Anderson ticket, talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it, I'm a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it. For the biggest, that's a comma and a comma and a comma. Gotta get it, I'm a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma, gotta get it, get it. And it's a ticket, talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it, I'm a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma, gotta get it, get it. Talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. I'm a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it, get it. And it's a ticket. Talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. I'm a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it, get it. Get it.
सो फाइनली हम लोग की गाड़ी टाटा आर्या कंप्लीट हो चुकी है। हमने इसको पूरी तरह से रैप किया हुआ है, बहुत ही अच्छे सा हाईलाइट हम लोग ने दोनों तरफ डाल दिया है फ्लोरोसेंट ग्रीन कलर का। बट ओवरऑल टॉकिंग अबाउट द रैप, ये एवरी डेनेशंस करके एक ब्रांड है, उसका मैट मेटालिक चारकोल शेड है, पूरी तरह से ग्लॉस और पूरी तरह से मैट के बीच में आता है। स्टॉक कलर आप लोगों ने देखा ही है वीडियो के पूरे प्रोसेस में कैसा था। हालांकि इसका पेंट कंडीशन बहुत ही ब्यूटीफुल था, 11 साल पुरानी हो चुकी है गाड़ी, इसलिए एक मेकओवर दिया है। लाइट्स हम लोग ने फिट की है रूफ पे, अंडर बॉडी लाइट्स डाली है, ग्रिल पे भी हम लोग ने पियानो ब्लैक रैपिंग मारा है, बिकॉज हम लोग को ग्रिल पेंट नहीं करना था, बिकॉज को क्रोम का ग्रिल आता है एंड इट इज वेरी कॉस्टली। बीइंग कार इज गेटिंग ओल्डर इन द मार्केट, वी आर नॉट एबल टू सोर्स द स्टॉक ग्रिल एज वेल, अदरवाइज स्टॉक ग्रिल मिल जाता लोअर एंड वेरिएंट का तो हम लोग उसको पियानो ब्लैक पेंट करने वाले थे। लोगो पे भी हम लोग ने रैप किया हुआ है, इट वॉज सरप्राइजिंगली कि इतना अच्छा से रैप बैठ गया। जनरली हम लोग ये सारी चीजों को पेंट ही करते हैं। मिरर्स पे थोड़ा सा इशू आया बिकॉज ऑफ इट कर्वी नेचर, तो हम लोग ने उसको आधे मिरर लाइन पे कट मार के उसको हमने आधा रैप किया हुआ है और आधा स्टॉक कलर रखा हुआ है। रूफ पे हम लोग ने पियानो ब्लैक रैपिंग मटेरियल ही यूज किया हुआ है, हालांकि जब उस पर हम लोग ने पियानो ब्लैक डाला तो ओरिजिनल कलर और पियानो ब्लैक में कुछ ज्यादा डिफरेंस नहीं आ रहा था, तो बेसिकली वी थिंक कि उसको हम लोग ने रैप नहीं करना चाहिए था, ओरिजिनल पेंट पे रखना चाहिए था। एवरी का जो मटेरियल है वो बहुत ही अच्छा है और रैपिंग मटेरियल पे जब हम लोग यूज करते हैं सर्फेसिस पे तो काम करने का मजा एक अलग रहता है। ये जो कर्व्स है अगर आप बंपर्स पे देखेंगे तो ये सिर्फ रैपिंग अच्छे क्वालिटी का रैपिंग मटेरियल ही ले सकते हैं। तो दिस इज द लेफ्ट प्रोफाइल ऑफ द कार। हम लोग ने ये जो सबसे हाईलाइट होने वाली चीज है, दिस इज फ्लोरोसेंट रैप, ये हमने डाला हुआ है, ये ग्लो नहीं होगा अंधेरे में, दिस इज जस्ट फ्लोरोसेंट ग्रीन कलर का रैप जो हम लोग ने सोचा कि अच्छा दिखेगा। ग्रे टोन को थोड़ा सा ब्रेक करने की कोशिश की हम लोगों ने। इसकी जो डोर गार्निश पट्टी है, दिस इज द विंडो गार्निश, डोर गार्निश आप कह सकते हैं, इसको भी हम लोगों ने रैप किया है, इसको हम लोगों ने पेंट नहीं किया हुआ। डोर हैंडल्स हम लोगों ने रैप किए हुए हैं, इसको भी पेंट नहीं किया। आइडिया बिहाइंड ईच एंड एवरीथिंग वाज कि अपनी ही गाड़ी है, कोशिश किया है कि हर इसे स्टॉक रखने के लिए, अगर कभी रैप से बोर हो गए तो वी कैन गेट रिड ऑफ द रैप, विल गेट द ओरिजिनल टेक्सचर बिहाइंड द रियर पार्ट ऑफ द व्हीकल इज लुकिंग मोर इंटरेस्टिंग नाउ, बिकॉज यहाँ पे काफी सारे एम्बलम्स थे, टाटा आर्या, आर्या का एक बड़ा एम्बलम था यहाँ पे। इसके अलावा 4x4 प्राइड, प्राइड इज द वेरिएंट ऑफ द कार, वो लिखा हुआ था। एडाप्टेरा इज द इंजन नेम, वो भी एक एडाप्टेरा का लोगो। तो काफी हद तक क्रोम फिनिश में लोगोस थे जो हम लोगों ने निकाले एंड वी फाउंड कि वो लोगो की क्वालिटी, वो एम्बलम की क्वालिटी इतनी बढ़िया थी बिकॉज इट वॉज मेड इन 2011। दिस वॉज अ बिग क्रोम ओई हियर जो हम लोग ने वापस पियानो ब्लैक में रैप किया हुआ है। टाटा का जो एम्बलम इसके अंदर एनग्रेव था उस पर हम लोगों ने कट्स मारे है ताकि वो नीचे का टाटा लिखा हुआ बैजेस दिखे। सो लोगो हम लोग ने ये वाला रैप नहीं किया बिकॉज ये अच्छे से रैप होने के चांसेस कम थे, तो वी लेफ्ट दिस लोगो, बट हम लोग ने आगे का लोगो रैप किया अच्छे से। पीछे हम लोग ने इसको क्रोम रखा बिकॉज टाटा का जो ये एंग्रेव किया हुआ लोगो है वो भी क्रोम दिख रहा है, तो वी जस्ट थॉट कि इसको भी हम लोग क्रोम रखेंगे। सो ओवरऑल फिट एंड फिनिश ऑफ द रैप इज ब्यूटीफुल। गाड़ी का जो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है वो बहुत ही अच्छा हुआ है, मतलब स्टैंड आउट हो रहा है क्राउड से। जिन जिन लोगों को पता था कि इस गाड़ी का पहले कलर कौन सा था, तो लोग पूछ रहे हैं कि क्या आपने इसको पेंट किया है। काफी लोगों को अभी भी रैप के बारे में ठीक से पता नहीं है, तो उनको थोड़ा सा समझाते समझाते डिटेल में समझ में आता है कि ओके दिस इज समथिंग यूनिक थिंग विच वी कैन डू। अगर आप आपके ओरिजिनल पेंट से बोर हो गए हैं, आपकी गाड़ी को थोड़ा सा टाइम हो गया है, तो विदाउट चेंजिंग ओरिजिनल कलर वी कैन डू दिस काइंड ऑफ थिंग ऑन योर कार। फाइनली टाटा आर्या कंप्लीट हो चुकी है, अपनी खुद की गाड़ी है, तो हम लोग ने थोड़ा सा वक्त लिया बिकॉज साइड बाय साइड हम लोगों का दूसरा काम चल रहा था, तो कस्टमर को हम लोगों को सर्विस पहले देनी चाहिए। तो दिस इज हाउ द कार लुक्स, मेरे हिसाब से तो बहुत खूबसूरत लग रही है। आप लोग बताइए कि आपको कैसी लग रही है गाड़ी, कमेंट कीजिए सेक्शन में। जिसका सबसे अच्छा कमेंट होगा, सबसे पहले जो कमेंट करेगा उसको हम लोग ऑफिशियली एक डिस्काउंट ऑफर करेंगे। इसके अलावा जिसका कमेंट हम लोगों को बेटर लगेगा इन टर्म्स ऑफ द लुक्स ऑफ द कार, कुछ भी आप लिखिए कि आपको कैसे लग रहा है, आप कुछ भी अच्छा चीज लिख सकते हो उस गाड़ी के बारे में कि हाउ इट इज लुकिंग, मतलब स्टैंड आउट हो रहा है क्राउड से या फिर कुछ भी, हम लोगों को वो कमेंट अपीलिंग लगेगा, तो हम लोग उस कमेंट के लिए एक स्पेशल डिस्काउंट ऑफर करेंगे। आगे वाले वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे वो कमेंट, कस्टमर का नाम बताएंगे। सो इफ यू आर वॉचिंग दैट वीडियो तो फिर आपको वो डिस्काउंट ऑफर करेंगे। रैप के अलावा हम लोग ने इसमें लाइट्स का थोड़ा सा काम किया हुआ है, अगर आपको रूफ पे दिखेगा इसके, तो हम लोग ने उस पर लाइट्स डाली है, मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। एंड हम लोग ने इसके एम्बियंट लाइट्स पहले से थे गाड़ी के इंटीरियर में, बट अंडर बॉडी हम लोग ने कुछ लाइट्स डाले, फिर इसके ग्रिल्स में भी हम लोग ने कुछ येलो कलर्स की लाइट डाले ये वाले, तो अभी हम लोग आपको लाइट्स ऑन करके दिखाएंगे। तो सो फार दिस वॉज इट फ्रॉम द टुडेज वीडियो। अगर आपको अच्छा लगता है वीडियो तो प्लीज कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, बेल आइकन दबाइए ताकि आप कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना करें। हम लोगों ने एक टीजर वीडियो डाला था आर्या के ऊपर, तो हम लोगों ने उसके बाद अभी ये कंप्लीट वीडियो एंड किया है आज, बिकॉज बीच में काफी सारे वीडियो हमारे हो रहे थे साइड बाय साइड। सो फाइनली वी हैव कंप्लीटेड दिस वीडियो एंड वी आर अपलोडिंग दिस टुडे। आप लोगों को पसंद आता तो प्लीज हिट द लाइक बटन, आने वाले वीडियोज के लिए बने रहे हमारे चैनल में। इसके अलावा अगर आपको किसी भी तरीके का डिटेलिंग के रिलेटेड सवाल हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, ये हमारा इंस्टाग्राम आईडी, आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हो, हमारा व्हाट्सएप नंबर है। वी आर लोकेटेड इन बालकोम विच इज इन थाने एंड डो पिकअप सर्विस सब अवेलेबल है। स्टे ट्यून फॉर दिस चैनल, दिस इज लॉट मोर कमिंग।